राणा जी, आपका फोन बज रहा है, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। हेलो मिस्टर राणा, प्लीज पिक अप द कॉल। राणा जी, किसी को आपसे बहुत ही जरूरी बात करना है, बहुत ही अर्जेंट कॉल आया है राणा जी आपके लिए। कृपया करके टाइम ना गवाइए राणा जी, फोन उठा लीजिए अपना। प्लीज मिस्टर राणा, फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। आपके चाहने वाला का फोन आया है।